Good afternoon, everybody. Dr. Janki Prasad, are you with us? Dr. Janki Prasad, okay, we are waiting for our resource person, Dr. Janki Prasad. Assistant Professor of Indira Gandhi National Tribal University, our contact. And this is a joint session where the students from the Kuchbihar College, West Bengal, and the master degree students of the Indira Gandhi National Tribal University, both are the students from the both institutions are gathered here. And we are waiting for Dr. Janki Prasad. Please bear with us for 1 or 2 minutes. We are waiting for Dr. Janki Prasad. Welcome to the resource persons and Professor Dr. Janki Prasad. Are you with us now? Hello, Janki Prasad. Welcome to the resource person, Dr. Janki Prasad. Are you with us? Please, sir, unmute yourself. Your microphone is muted. Just click on the icon of the microphone. Okay. Now you are visible. You can open your. Okay, sir. Okay. May I start? I want to share my screen. Okay. So first, I want to introduce our resource person, Dr. Janki Prasad. He is the assistant professor of the Indira Gandhi National Tribal University, Amarkantak, and it is a joint session of Kuchbihar College, West Bengal, as well as the students of master degree of this university. And we are very glad to welcome Dr. Janki Prasad for delivering this lecture in the both session. Welcome to you, sir. Please start your session. Thank you, sir. Thank you, sir. Okay. ये सर पीपीटी को करना है. No, your PPT is not yet visible. Yeah. Abhi, yeah. Now it is presenting. Yes, sir. May I request our student to click on the second icon of the Janki Prasad of the presentation so that you can see this PPT. Okay. Thank you, Dr. Prasad. Janki Prasad. Yeah. Very good afternoon to all of you, and especially Tapan Dada. Yes, thank you. For inviting me for second lecture. And I would like to discuss on the quantification of geography, quantitative evolution in geography. It is a very important paradigm shift in geography in 1950s.
So that is very important to understand for the students as well as researchers. आपके वेस्ट बंगाल से आशीष सरकार साहब हैं जिन्होंने एक बुक लिखी है क्वांटिटेटिव ऑफ ज्योग्राफी, उससे मैंने ये डेफिनेशन ली है। वो भी ये बताते हैं ज्योग्राफी इज साइंस ऑफ स्पेस। ज्योग्राफी इज साइंस ऑफ स्पेस का जो सीक्वेंस शुरू हुआ है वो 1950 दशक में हुआ है। तो 1950 के दशक में भूगोल की मेथोडोलॉजी में एक बहुत बड़ा चेंजेस आया है और इसी चेंजेस पर हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले तो हम देखना चाहेंगे कि व्हाट इज क्वांटिटी और व्हाट इज क्वांटिफिकेशन। क्वांटिटी टू काउंट, टू मेजर, टू वेट, जिसे हम गिन सकते हैं, इसे हम नाप सकते हैं, जिसका वेट कर सकते हैं, और इट इज अबाउट मोर एक्यूरेट, मोर ऑब्जेक्टिव एंड मोर रेशनल। क्योंकि इसके पहले जो हम रेशनल डिस्क्रिप्शन करते थे उसमें एक्यूरेसी का अभाव था, उसमें ऑब्जेक्टिविटी का अभाव था, उसमें रेशनल डिस्क्रिप्शन नहीं हो पाता था क्योंकि हर इंडिविजुअल अपने ढंग से इंटरप्रिटेशन करता था। लेकिन ये क्वांटिफिकेशन जब आया तो क्वांटिफिकेशन इज क्लोजली एसोसिएटेड टू ब्रिंग प्रिसिशन इन एनी साइंटिफिक इंक्वायरी। कोई भी साइंटिफिक स्टडी हम करते हैं तो उसको बहुत शुद्धता से काम करने की जो विधि है वो क्वांटिफिकेशन है, और एक किसी ज्योग्राफिकल फेनोमेना को ऑब्जर्व करने की विधि भी है। और जो ज्योग्राफिकल फेनोमेना है जिसका डाटा आपने कलेक्ट किया है उसको एनालाइज करने के लिए स्टैटिस्टिकल और मैथमेटिकल मेथड्स का यूज भी है। तो इस तरह से आप समझने की कोशिश करेंगे कि ये जो है एक साइंटिफिक इंक्वायरी के लिए एक बेस है जो मैथमेटिकल और स्टैटिस्टिकल मेथड्स पर आधारित है। क्वांटिफिकेशन ऑफ ज्योग्राफी मींस चेंज इन द पर्सपेक्टिव इन ज्योग्राफिकल वर्क फ्रॉम रीजनल इडियोग्राफिक टू सिस्टमैटिक नोमोथेटिक क्वांटिफिकेशन, दैट इज यूज ऑफ एडवांस मैथमेटिकल एंड स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स। वर्टन ने 1963 में बताया था कि क्वांटिफिकेशन इज इनएक्सट्रिकेबली इंटरलिंक्ड विद द थ्योरी, थ्योरी के निर्माण के साथ इसका संबंध है। तो ये दो टर्म आपके सामने आए हैं, इडियोग्राफिक और नोमोथेटिक, इनको थोड़ा समझ लेते हैं। इडियोग्राफिक जो होता है वो फोकस ऑन रिकॉग्निशन ऑफ यूनिकनेस, जो हम कोरोलॉजी में पढ़ते थे, जो हम रीजनल ज्योग्राफी में पढ़ते थे कि सबसे पहले होमोजेनिटी के आधार पर रीजन्स का जो डिवीजन करते थे और उससे एक रीजन दूसरे रीजन से वो भिन्न होता था क्योंकि उसमें कुछ यूनिकनेस होती थी ज्योग्राफिकल कैरेक्टरिस्टिक्स की। तो रिकॉग्निशन ऑफ यूनिकनेस। दूसरा सब्जेक्टिव एक्सपीरियंसेस, हर व्यक्ति अपने चीजों को डिस्क्राइब करता था और इट इज बेस्ड ऑन द स्टडी ऑफ यूनिकनेस ऑफ इंडिविजुअल। ये इंडिविजुअल को भी फोकस करता है क्योंकि इंडिविजुअल अपने फेनोमेना का और फैक्ट्स का डिस्क्रिप्शन करता है। तो ये जो इडियोग्राफिक टर्मिनोलॉजी है ये रीजनल ज्योग्राफी से रिलेटेड है क्योंकि रीजनल ज्योग्राफी में हमारा जो फोकस था वो ज्यादातर डिस्क्रिप्शन पर था। लेकिन अब जो है 1950s के दशक में एक टर्म आता है ज्योग्राफी में, पूरा का पूरा पैराडाइम शिफ्ट हो जाता है और हमारी थिंकिंग रीजनल ज्योग्राफी के मेयर जो है डिस्क्रिप्शन से अब हम सिस्टमेटिक और नोमोथेटिक की तरफ बढ़ते हैं। तो नोमोथेटिक क्या है? ये अटेम्प्ट टू जनरलाइज पीपल, ये जनरलाइजेशन की इसमें क्षमता है कि वो कुछ फैक्टर्स के आधार पर या कुछ तथ्यों के आधार पर उनको देख करके एक जनरलाइज करें, एक ग्रुपिंग करें। तो जनरलाइजेशन का जो आइडिया है वो यहाँ से आता है। यूजेस ऑब्जेक्टिव नॉलेज मीन्स जहाँ हम रीजनल इडियोग्राफिक डिस्क्रिप्शन में सब्जेक्टिव बात कर रहे थे, इंडिविजुअल की बात कर रहे थे, वो उसकी अपनी अंडरस्टैंडिंग की बात कर रहे थे, यहाँ आकर के हम जो है ऑब्जेक्टिव नॉलेज की बात कर रहे हैं जो हम देख रहे हैं। तो ऑब्जेक्टिविटी यहाँ आती है और बेस्ड ऑन न्यूमेरिकल डाटा और दैट कैन बी कैटेगराइज्ड।
जो न्यूमेरिकल डाटा हम लेते हैं उसको हम कैटेगराइज भी कर सकते हैं, उसको तमाम ग्रुप में बांट सकते हैं, डिविजन कर सकते हैं। सो उसके आधार पर हम जनरलाइजेशन की बात करते हैं, ठीक है। तो एक तरह से आप देखेंगे कि भूगोल के क्षेत्र में एक ऐसा पर्सपेक्टिव चेंज आया जहां हम रीजनल जियोग्राफिक से सिस्टमेटिक नोमोथेटिक की तरफ गए, यही क्वांटिफिकेशन है ज्योग्राफी। और इस क्वांटिफिकेशन में हमने मैथमेटिकल एंड स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स का भरपूर इस्तेमाल किया। दूसरा, सेफर एक बहुत बड़े लीजेंड है, इनका नाम है फ्रेड सेफर। फ्रेड सेफर एक ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने ये पूरा का पूरा पैराडाइम शिफ्ट कर दिया। और फ्रेड सेफर जो है एक अमेरिकन ज्योग्राफर नहीं थे, विशेषज्ञ ये इकोनॉमिस्ट थे, लेकिन ज्योग्राफी के क्षेत्र में आए और इन्होंने जो उस समय प्रिवेलेंट रीजनल डिस्क्रिप्शन का बोलबाला था, खास करके जो रिचर्ड हार्टसॉन हैं उनका जो बोलबाला था, उसमें इन्होंने परिवर्तन किया, उसमें चेंज किया और कहा कि नहीं, रीजनल डिस्क्रिप्शन से हमारा उद्देश्य फुलफिल नहीं होगा, हम भूगोल को एक साइंटिफिक सब्जेक्ट के तौर पर लाना चाहते हैं, वैज्ञानिक विषय के तौर पर उसको ले आना चाहते हैं। तो इसीलिए उन्होंने कहा कि एक्सेप्शनलिज्म इन ज्योग्राफी, इसको चैलेंज किया। एक्सेप्शनल जो इंटरप्रिटेशन थी वो रिचर्ड हार्टसॉन की थी। एक्सेप्शनल का मतलब हो गया यूनिकनेस। यूनिकनेस जहां रीजन की बात कर रहे हैं वहां यूनिकनेस की बात कर रहे थे। एरियल डिफरेंशिएशन भी उसी यूनिकनेस से जुड़ा हुआ है, क्योंकि हर क्षेत्र एक दूसरे से क्षेत्र भिन्न है, क्योंकि उसमें अपनी कैरेक्टरिस्टिक या होमोजेनिटी है, दूसरे क्षेत्र से वो भिन्न है, इसलिए वो यूनिक है। तो इस यूनिकनेस को इन्होंने चैलेंज किया और इन्होंने कहा कि ज्योग्राफी इज साइंस कंसर्न विद द फॉर्मुलेशन ऑफ लॉज गवर्निंग द स्पेशियल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सर्टेन फीचर्स ऑन द सर्फेस ऑफ द अर्थ। इन्होंने ज्योग्राफी को एक साइंस माना। वो क्या करते हैं कि वो जो स्पेशियल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फीचर्स हैं आप सरफेस पर, उनके बीच लॉ का फॉर्मुलेशन करना है, उनके बीच नियम और सिद्धांत की खोज करना है कि ये जो डिस्ट्रीब्यूशन है आप सरफेस पर वो किस ढंग से है और वो किस लॉ को फॉलो करता है, उसका क्या नियम है, किस ढंग से ये चीजें अर्थ सरफेस पर एग्जिस्ट करती है, हाउ थिंग्स आर अरेंज्ड ऑन द सरफेस ऑफ द अर्थ, इसको समझने की बात करते हैं। क्वांटिटेटिव रिवॉल्यूशन बाय पैराडाइम शिफ्ट दैट सूट टू डेवलप ए मोर सिस्टमैटिक एंड साइंटिफिक मेथडोलॉजी फॉर द डिसिप्लिन ऑफ ज्योग्राफी। सिस्टमैटिक और साइंटिफिक डिसिप्लिन को निर्मित करने में ये क्वांटिटेटिव रिवॉल्यूशन ने बड़ी भूमिका निभाई है। और जो कमी रीजनल डिस्क्रिप्शन में रह गई थी उस कमी को फुलफिल करने का ये काम करते हैं, क्योंकि जो रीजनल डिस्क्रिप्शन था उससे हम जनरलाइजेशन नहीं कर पा रहे हैं। उस रीजनल डिस्क्रिप्शन से हम कोई थ्योरी सिद्धांत का निर्माण करने में अक्षम थे। और जब ये आपका क्वांटिटेटिव रिवॉल्यूशन था तो फिर हम लॉ मेकिंग की प्रक्रिया में चल पड़ते हैं, नोमोथेटिक की तरफ बढ़ते हैं, दैट इज द थ्योरी मेकिंग और दैट इज लॉ मेकिंग प्रोसेस, ला के निर्माण की बात हम लोग करने लगे। तो क्वांटिटेटिव रिवॉल्यूशन जो है एक जो है एक पैराडाइम शिफ्ट है जो एंग्लो अमेरिकन ज्योग्राफर्स के बीच हुआ है। उन्होंने इस चीज को शुरुआत किया है, ये 1950s के दशक में शुरू होता है और सिस्टमेटिक एप्लीकेशन को, सिस्टमेटिक एप्लीकेशन ऑफ साइंटिफिक फॉर्म्स ऑफ थ्योराइजिंग एंड रिगरस स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स ऑफ एनालिसिस एंड डिस्क्रिप्शन, ये बात करते हैं कि जितने भी इम्पॉर्टेंट या बहुत सुइटेबल स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स हैं उनको एडॉप्ट करके हम भौगोलिक सिद्धांतों का निर्माण करें, ज्योग्राफिकल फैक्ट और फेनोमेना का इंटरप्रिटेशन करें, इसके लिए उन्होंने इसको यूज किया। तो अभी तक ये चीजें यूज नहीं हो रही थी, यहाँ से स्टैटिस्टिकल मैथमेटिकल मेथड्स एंड टेक्निक्स यूज होना शुरू होती है। तो ये बेसिकली ज्योग्राफी में एक शिफ्ट था। क्वांटिटेटिव रिवॉल्यूशन इन ज्योग्राफी वर असेंबल्ड स्टैटिस्टिकल एंड मैथमेटिकल टेक्निक्स मशीन्स, ये टेक्निक के बाद मशीन की भी बात है क्योंकि आप कंप्यूटर का इस्तेमाल कर रहे हैं, मॉडल्स
मॉडल्स जो है निर्मित करने की बात करते हैं, जिससे कि हम जो ज्योग्राफिकल फेनोमेना है उसके क्रम को समझ सके, हम बहुत सिंपल वे में समझ सके। इसके लिए तमाम मॉडल्स के निर्माण की बात की होती है, थ्योरी निर्माण की बात होती है और अंडरलाइन फिलॉसफी ऑफ पॉजिटिविज्म। पॉजिटिविज्म की फिलॉसफी जो है ये अगस्त क्रांति ने दी थी और साइंटिफिक इंक्वायरी के लिए ये बहुत महत्वपूर्ण थ्योरी है या फिलोसफी है जिस पर बेस्ड ये क्वांटिटेटिव रिवॉल्यूशन है। पॉजिटिविज्म इज ए फिलोसॉफिकल थ्योरी स्टेटिंग दैट पॉजिटिव नॉलेज इज बेस्ड ऑन नेचुरल फेनोमेना एंड देयर प्रॉपर्टीज एंड रिलेशन। और इसमें जो हम नॉलेज प्राप्त करते हैं वो एक्चुअली सेंसरी एक्सपीरियंस से प्राप्त करते हैं। जो नेचुरल फेनोमेना है, जो उसकी प्रॉपर्टी है, जो उसका रिलेशन है, उसको समझने के लिए हम जो है सेंसरी एक्सपीरियंस को यूज करते हैं और लॉजिक के साथ इंटीग्रेट करते हैं। तो ये साइंटिफिक मेथड्स को बताने वाली एक फिलॉसफी है जिस पर बहुत सारे साइंटिफिक इंक्वायरीज हैं और ज्योग्राफी में जो है क्वांटिटेटिव रिवॉल्यूशन है। तो ये ऐसी फिलॉसफी है ना। Then, Walton described quantitative geography as a radical transformation of the spirit and purpose of geography. Quantitative revolution के आने के साथ आप देखेंगे कि भूगोल की जो जो स्प्रिट थी, यानी डिसिप्लिन की जो स्प्रिट थी और ज्योग्राफी की जो गोल थे वो ट्रांसफॉर्म हो गए, चेंज हो गए, बदल गए। क्योंकि अब हम रीजनल डिस्ट्रक्शन की बात नहीं करते। Attempt to redefine itself as a science, भूगोल को एक वैज्ञानिक विषय के रूप में रीडिफाइन करने का एक तरीका ही क्वांटिफिकेशन है। क्वांटिफिकेशन में आप देखेंगे कि ज्योग्राफी किन किन चीजों को फोकस करती है। इंपीरिकल मेजरमेंट, जैसे हम इंस्ट्रूमेंटल फील्ड सर्वे करते हैं, उसमें बाकायदा एंगुलर डिस्टेंस को भी लेते हैं, लीनियर डिस्टेंस को भी लेते हैं, मेजर करते हैं, मैपिंग करते हैं, ठीक है। तो एम्पिरिकल मेजरमेंट को यूज करते हैं, देन यूज ऑफ स्टैटिस्टिकल मेथड्स, डिस्क्रिप्टिव एंड इन्फरेंशियल स्टैटिस्टिक्स का इस्तेमाल करते हैं, हाइपोथेसिस टेस्टिंग करते हैं, क्योंकि थ्योरी निर्माण की प्रक्रिया में हाइपोथेसिस टेस्टिंग बहुत बेसिक चीज होती है और ये थ्योरी निर्माण या लॉ निर्माण का एक बेस तैयार करती है। कि ये टेंटेटिव स्टेटमेंट्स होते हैं, जब ये प्रूफ हो जाते हैं तो फिर वो लॉ के रूप में निर्णय हो जाते हैं या थ्योरी के रूप में निर्णय हो जाते हैं। तो किसी भी थ्योरी निर्माण की प्रक्रिया में सबसे बेसिक चीज है टेस्टिंग ऑफ हाइपोथेसिस। स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स जो ज्योग्राफी में यूज करते हैं, आप देखते हैं ट्रेंड सर्फेस एनालिसिस, जो धरातल का औपचारिक है उसको दिखाने के लिए ट्रेंड सरफेस एनालिसिस करते हैं, फैक्टर एनालिसिस करते हैं, क्लस्टर एनालिसिस करते हैं, मल्टी डिस्क्रिमिनेंट एनालिसिस करते हैं। ये सब स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स हैं जो ज्योग्राफिकल स्टडीज में हम फॉलो करते हैं। देन डेवलपमेंट एंड यूज ऑफ मैथमेटिकल इक्वेशंस एंड मॉडल्स। मैथमेटिकल इक्वेशन, जब आप ज्योमोर्फोलॉजी में स्टडी करते हैं, आप ज्योमोर्फिक प्रोसेसेस को समझना चाहते हैं, आप रेट ऑफ इरोजन को समझना चाहते हैं, फिल्म के लेवल्स को समझना चाहते हैं, तो उसमें इक्वेशंस आप यूज करते हैं कि वाटर की बैलेंस स्टेट कितनी है, वाटर का वॉल्यूम कितना है, उसके हिसाब से ये इरोजन की रेट क्या होगी या जो है फिल्म कहां तक जाएगा, इसको जो है आप इंटरप्रेट कर सकते हैं। और मॉडल्स, ज्योग्राफी में बहुत सारे मॉडल्स का निर्माण हुआ है जिसमें सोशल थ्योरीज हैं और स्टोकेस्टिक मॉडल यूजिंग कांसेप्ट ऑफ प्रोबेबिलिटी है, डिटरमिनिस्टिक मॉडल है जिसमें बाउंड्रीज और वेरिएबल लोकेशन है। ये जो है ये आपके मॉडल्स और ज्योमेट्रिक प्रोसेसेस को समझने के लिए हम तमाम तरीके के इक्वेशंस इस्तेमाल करते हैं जो मैथमेटिकल कैलकुलेशन पर बेस्ड होते हैं। डिफरेंशियल इक्वेशंस भी ज्योमेट्रिक प्रोसेस में, क्योंकि अलग अलग ग्रेड से इरोजन हो रहा है तो उसको समझने के लिए डिफरेंशियल इक्वेशंस यूज करते हैं। यूज ऑफ मैथमेटिक्स,
मैथमेटिक्स का सीधा सीधा यूज दो तरह से, एक तो ज्योमेट्री के रूप में है जो हम फील्ड स्टडी करते हैं, स्पेसिफिक फील्ड सर्वे करते हैं, इंस्ट्रूमेंटल, तो उसमें ज्योमेट्रिकल मेथड्स का इस्तेमाल करते हैं। और जब हम स्फेरिकल अर्थ को प्लेन सर्फेस को दिखाने की कोशिश करते हैं तो उसमें ज्योमेट्री और ट्रिग्नोमेट्री दोनों ही यूज होते हैं। यानी जो हम मैप प्रोजेक्शन बनाते हैं उसमें ज्योमेट्री और ट्रिग्नोमेट्री दोनों के नियम काम करते हैं, तो इसलिए मैथमेटिक्स का यूज होता है। ज्योमेट्री हैज ये एक्यूरेट यील्ड क्वांटिटेटिव वैल्यू एंड प्रिसिशन इन अडॉप्टिंग मैथमेटिकल टेक्निक्स। ठीक है, इसके बाद यूज ऑफ कंप्यूटर टू एक्सप्लेन जो करंट सिचुएशन को दिखाता है, और इवन हम लोग प्रोबेबिलिटी के आधार पर उस एस्टिमेशन के आधार पर या प्रोबेबिलिटी के आधार पर कुछ फोरकास्टिंग कर लेते हैं कि भविष्य में ट्रेंड क्या होगा। तो ये जो है ट्रोस के इस्तेमाल से क्वांटिटेटिव रिवॉल्यूशन और ज्यादा मजबूत है। स्पेशियल एनालिसिस नेटवर्क, स्पेशियल एनालिसिस नेटवर्क के बाद हम एक और आगे आते हैं जो हम डिस्क्राइब करेंगे। देखो सिमिलरिटी इंटरप्रिटेशन, सॉरी सिमिलरिटी इंटरप्रिटेशन ऑफ द कंपोनेंट्स ऑफ क्वांटिटेटिव ज्योग्राफी। क्वांटिटेटिव ज्योग्राफी के जो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स हैं उनको सिर्फ फिगर के माध्यम से दिखाया गया है। जैसे सबसे पहले तो थिंकिंग ज्योग्राफी का, अभी हमारा ज्योग्राफिकल थिंकिंग का पर्सपेक्टिव ही चेंज हो गया। पहले हम रीजनल एक्सिस सोचते थे, यूनिट डेंसिटी कैरेक्टरिस्टिक की बात करते थे, यहाँ हम स्पेशियल स्पेशियल तो ज्योग्राफिकल थिंकिंग, देन विजुअलाइजेशन एंड डेटा रिप्रेजेंटेशन, मैप्स एंड चार्ट्स, ये जो है हम जिस कोर्स एंड टेक्निक निभाते हैं इस्तेमाल कर रहे हैं। देन डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स, इन्फरेंशियल स्टैटिस्टिक्स एंड स्टैटिस्टिकल मॉडलिंग जिससे कि हम उनको इंटरप्रेट कर सके। ठीक है, मैथ्स एंड न्यूमेरिसी अभी हमने पहले बात की है, मैथमेटिकल मॉडल्स की भी बात की है, मैथमेटिकल इक्वेशंस की बात की है, और हम सारा का सारा काम ये जो है न्यूमेरिसी के आधार पर करते हैं, अंकों के आधार पर करते हैं। तो अंक बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं, हम एज ए इंडिविजुअल काउंट नहीं होंगे, हम इंडिविजुअल के रूप में नंबर के रूप में काउंट होंगे। अगर आप किसी रीजनल डिस्क्रिप्शन में आप देखेंगे तो सेटलमेंट भी एक पॉइंट के रूप में आएगा, ना डाटा में कन्वर्ट कर दिया है, और जो डाटा कन्वर्ट करते हैं उसी का हम इस्तेमाल कर रहे हैं कि क्वांटिटेटिव रिवॉल्यूशन है। जीआईएस रिमोट सेंसिंग, ठीक है, एंड अदर जियोस्पेशियल टेक्नोलॉजीज जितने भी, जैसे जीपीएस है, इस तरह का जो भी टेक्नोलॉजीज है हम उनका इस्तेमाल भौगोलिक स्टडी में करते हैं, ज्योग्राफिक स्टडी में करते हैं। डाटा हैंडलिंग एंड जियो कंप्यूटेशन, जो भी डाटा है, जितने भी प्रकार का डाटा है, हम लोग उसको खास करके जो स्पेशियल डाटा है, स्पेशियल डाटा को हम रिमोट सेंसिंग जीआईएस के माध्यम से, जीआईएस के माध्यम से प्रोसेस करते हैं, कंप्यूटर की मदद से करते हैं, और उसकी गणना करते हैं। जैसे पॉइंट लाइन एरिया है ना, किसी भी आपने जियो प्रेस कर लिया है, वो उसके आधार पर जब आप पॉलीगोन बनाते हैं तो आप एरिया भी ले सकते हैं कि यह पर्टिकुलर भूमि उपयोग कितने कितना पोर्शन कवर करती है, कितने हेक्टेयर में है या कितने और स्क्वायर किलोमीटर में है, उसकी गणना आप कर सकते हैं। देन आप आइए, ये जो है क्वांटिटेटिव टूल्स हैं जिनका इस्तेमाल हम लोग करते हैं।
क्वांटिटेटिव टूल्स में क्या है, स्टैटिस्टिकल टेक्निक है और मैथमेटिकल मॉडल्स है, ये दो तरीके की चीजें आप देख रहे हैं। तो स्टैटिस्टिकल टेक्निक जो ज्योग्राफी में इस्तेमाल होते हैं उसमें लीनियर है और दूसरे नॉन लीनियर है। लीनियर में क्या है, स्पेस टाइम फोरकास्टिंग मॉडल्स बनते हैं, इसमें आप जैसे कि किसी लेजर स्पेस में कितने समय में कितना वॉल्यूम होगा ट्रैफिक का और कितने समय तक चलेगा, कितनी दूरी तक चलेगा, ये आप स्टडी करके उससे कर सकते हैं। दूसरा नॉन लीनियर, इसमें क्या है, स्पेक्ट्रल एनालिसिस होते हैं, ये ज्यादातर आप देखेंगे कि मेडिकल साइंस में जो है जो पल्स का फ्लक्चुएशन है वो सब देखने के लिए करते हैं, लेकिन ज्योग्राफी में जो है हम ट्रैफिक एनालिसिस देखते हैं। इस समय ये डाटा में क्या बदलाव आ रहा है, तो ट्रेंड एनालिसिस होता है वो नॉन लीनियर जो है टेक्निक और हम लोग अपने अध्ययनों में इसको शामिल करते हैं। देन बहुत इम्पोर्टेंट है सोशल फिजिक्स। एक्चुअली अमेरिकन ज्योग्राफर्स ज्यादा प्रयोग वाले समझ में आते हैं संदर्भ में, क्योंकि उन्होंने बहुत सारे जो साइंटिफिक लाभ है वैज्ञानिक नियमों को ज्योग्राफी में इंप्लीमेंट कर दिया। तो आप देखेंगे ग्रेविटी मॉडल्स निकल हुए हैं, प्रिंसिपल ऑफ लीस्ट एफर्ट डेवलप हुआ है, ये विद्वानों जो फिजिक्स के लिए है उनको ज्योग्राफी में इंप्लीमेंट किया है, और ये जो है 1950 के दशक में ही ये अमेरिकन ज्योग्राफर्स स्पेशली विलियम वाल्ट्स स्टुअर्ट और जीके जिफ इन विद्वानों ने ये सोशल फिजिक्स को निर्मित किया है, यानी भूगोल के अध्ययन में फिजिकल इलाका यूज किया है या फिजिक्स के इलाका यूज किया है। देन आप देखेंगे कि इकोनॉमिक मॉडल, स्पेशियल कॉन्टेक्स्ट में बहुत सारे मॉडल्स निर्मित हुए हैं, आपने रीजनल प्लानिंग में पढ़े होंगे, जैसे एक है पोर फेरिफेरिक मॉडल, जॉन फ्राइडमैन पोर फेरिफेरिक मॉडल। जब इस तरीके के मॉडल्स की हम बात करते हैं तो इसमें फॉरवर्ड और बैकवर्ड लिंकेजेस होते हैं, ठीक है, लिंकेजेस होते हैं और एक दूसरे पर इफेक्ट डालते हैं। तो इस तरीके के मॉडल्स निर्मित किए जाते हैं, इकोनॉमिक डेवलपमेंट के मॉडल्स हम लोग पढ़ते हैं, और जो कुछ प्रिंसिपल्स सोशल फिजिक्स के आधार पर डेवलप किए हैं उनका भी हम लोग स्टडी करते हैं। तो सोशल फिजिक्स बेसिकली जो है ये आपका एक साइंटिफिक लॉ या साइंटिफिक मॉडल्स के इस्तेमाल करते हुए हमने कुछ भौगोलिक सिद्धांतों की रचना की है, और ये देन जो है अमेरिकन ज्योग्राफर की है। देन आप देखेंगे जो क्वांटिटेटिव रिवॉल्यूशन है वो कैसे ये अस्तित्व में आए 1950s के दशक में, छोटे मोटे काम पहले से भी हो रहे थे, जैसे आपने वांग यूनियन का मॉडल पढ़ा होगा और बेबर की जो थ्योरी है वो पढ़ी होगी, लोकेशन इंडस्ट्रियल लोकेशन की, तो कुछ कुछ काम तो पहले से हो रहे थे, लेकिन बहुत सारी चीजें जो हम रीजनल डिस्कशन में अपनी हिट चला रहे थे, एक समय की डिमांड थी, यानी द्वितीय विश्व युद्ध के बाद अब इकोनॉमिक डेवलपमेंट की जरूरत थी, क्योंकि बहुत सारा जो है नुकसान हो चुका था दुनिया में और डेवलपमेंट किए जाने की आवश्यकता हुई, तो फिर कुछ इस तरीके की साइंटिफिक स्टडी की आवश्यकता हुई, जिससे कि हम रिसोर्सेस का प्रॉपर यूटिलाइजेशन करते हुए इकोनॉमिक डेवलपमेंट कर सके। तो ज्योग्राफी में ट्रेंड चेंज होती है और कुछ और दूसरी परिस्थितियां भी है, क्योंकि जो ज्योग्राफी का पर्पस था उस समय फुलफिल नहीं हो पा रहा था, तो वो पॉइंट अभी आगे हैं जस्ट उस पर चर्चा करेंगे, लेकिन तीन बेसिक इंपॉर्टेंट चीजें हैं थोड़ा सा यहाँ देख लिया जाए कि क्वांटिटेटिव रिवॉल्यूशन कैसे जो है ये ज्योग्राफी के अधीन में एक प्रोसेस की है 1950s के दशक में। तो इसको इसके पीछे तीन रीजन है, एक तो ये है कि हमें जनरलाइजेशन की आवश्यकता थी,
जो रीजनल डिस्क्रिप्शन है वो जनरलाइजेशन करने में अक्षम था, इसीलिए हमें कुछ नए वैज्ञानिक सिद्धांतों को खोजने की आवश्यकता थी। इसीलिए हम तमाम जो स्पेशल स्टडी करके उन्हें जनरलाइजेशन खोजने की कोशिश की, जबकि रीजनल जो डिस्क्रिप्शन था वो यूनिकनेस पर आधारित था। नेक्स्ट सेकंड जो है आप देखेंगे कि ज्योग्राफी के क्षेत्र में नॉन ज्योग्राफर्स की एंट्री, नॉन ज्योग्राफर्स जैसे अभी आपने नाम देखा फ्रेड शेफर, फ्रेड शेफर ज्योग्राफर नहीं थे लेकिन वो ज्योग्राफी के फील्ड में आ गए। तो ज्योग्राफी के फील्ड में आए तो उन्होंने भारत में ज्योग्राफी की साइंस और इसको साइंटिफिक ढंग से स्टडी किया जाना चाहिए। ज्योग्राफी में थ्योरीज और लॉ के निर्माण की जरूरत है जिससे वो ज्योग्राफिकल फैक्ट्स और फेनोमेना को प्रॉपर्ली इंटरप्रेट कर सके। तो ये जो है एक चेंज आया जिससे हमने नेचुरल साइंसेस की जो मेथोडोलॉजी थी उसको हमने ज्योग्राफी में इंट्रोड्यूस कर दिया, जिसमें कि आपका एक सोशल फिजिक्स भी है, है ना, इकोनॉमिक डेवलपमेंट की मॉडल भी है, स्टैटिस्टिकल मेथड्स एंड टेक्निक्स है, इनका इस्तेमाल किया। थर्डली आप देखेंगे कि जो जो रीजनल ज्योग्राफी है, रीजनल रीजनल कंट्रीज करते हैं, बहुत सारे जो ज्योग्राफर्स हैं वो किसी खास नतीजे पर नहीं पहुंच रहे थे, इसलिए उनकी उन्होंने देखा कि इस अध्ययन से प्रशिक्षण क्रिएट हो रहा है। तो ये को कहा कि ये नॉन साइंटिफिक है और ये मेथड आउटडेटेड हो गया है, इसलिए अब हमें नए तरीकों की आवश्यकता है और नए ढंग से हम भौगोलिक तथ्यों और घटनाओं का अध्ययन करेंगे जिससे हम जनरलाइजेशन भी कर सके, जिससे हम थ्योरी का निर्माण भी कर सके, लॉ का निर्माण भी करें। इस तरह से जो है सोच एक डेवलप और सोच के पीछे कुछ और कारण भी है, जैसे आपने बताया द्वितीय विश्वयुद्ध, द्वितीय विश्वयुद्ध के बाद आर्थिक विकास की जरूरत थी, इकोनॉमिक डेवलपमेंट की आवश्यकता थी, तो इसलिए भी हम लॉ निर्माण की तरफ बढ़े, सिद्धांत निर्माण की तरफ बढ़े, स्पेशल एनालिसिस की तरफ बढ़े। तो ये सारी चीजें जो है उस समय डेवलप हुई। और कुछ चीजें हैं जैसे कि 1940s में आप देखेंगे कि लेट नवंबर 1947 के बाद और 1950 के शुरुआत के टाइम में ज्योग्राफी में कुछ काफी एक्सपेंसेस की फेज आ गई। आप देखेंगे कि 1948 में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ने ज्योग्राफी का प्रोग्राम बंद कर दिया और इसको देखा गया कि और यूनिवर्सिटीज भी बंद करने लगी। तो अब हमारे पास जरूरत है कि हम अपने सब्जेक्ट की रिलीवेंसी को बढ़ाएं। तो ये रिलीवेंसी के बढ़ाने के क्रम में ये वैज्ञानिक तरीके से भौगोलिक अध्ययन की बात करने वाले विद्वान खड़े हुए, है ना। ह्यूमन ज्योग्राफी में एक ऑटोनॉमस सब्जेक्ट, हमने ज्योग्राफी को फिजिकल और ह्यूमन में बांट करके जबरदस्ती का क्लासिफिकेशन करके ह्यूमन ज्योग्राफी को एक इंडिपेंडेंट ऑटोनॉमस ब्रांच के रूप में डेवलप करना शुरू कर दिया। तो इससे भी ज्योग्राफी के अस्तित्व को खतरा होने लगा। दूसरा डिस्क्रिप्शन व्यक्ति करना है वो रीजनल ज्योग्राफी एज टू डिस्क्रिप्टिव फ्रेगमेंटेड एंड नॉट जनरलाइज्ड, तीन चीजें होने के कारण ये जो रीजनल पैराडाइम है इसमें असंतोष पैदा हुआ विद्वानों के बीच में, क्योंकि वो एक तो बिखरा हुआ है, अलग अलग ढंग से लोग अध्ययन कर रहे हैं, डिस्क्रिप्टिव है और जनरलाइजेशन नहीं किया जा सकता है। द डिबेट टू टेक प्लेस ज्योग्राफी इज ए साइंस आर्ट और सोशल साइंस, एक डिबेट शुरू हो गई। तो अब हम भूगोल को साइंस में रखें, भूगोल को आर्ट में रखें या भूगोल को सोशल साइंस में रखें, ये एक बड़ा प्रश्न खड़ा हो गया जहां ह्यूमन ज्योग्राफी एक सेपरेट ब्रांच के रूप में इमर्ज हो रही है उस सोशल साइंस के साथ मिलेगी, लेकिन वही जो हम फिजिकल स्टडी कर रहे थे वो साइंस के साथ मिल रहे, लेकिन फिर भी हम कोऑर्डिनेशन नहीं कर पा रहे। ये जो कोऑर्डिनेशन की कमी होने के कारण ज्योग्राफी में क्राइसिस फेस शुरू होता है। और सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद टेक्नोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट हो गई थी सोसाइटी के डेवलपमेंट के लिए, वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए, आर्थिक डेवलपमेंट के लिए टेक्नोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट हो गई थी। तो अगर हम उस टेक्निक और टूल्स का इस्तेमाल ज्योग्राफी में नहीं करेंगे तो हम विशुद्ध रूप से जो एरिया है वो ही तक सीमित रह जाएंगे, तो फिर जो ज्योग्राफी की रिलेवेंसी है वो कमजोर होगी। इसलिए आवश्यक था कि उसको जो है हम लोग फिल करें।
There was a need to seek methods to counter all such changes to geography as an academic discipline. जो एक एकेडमिक डिसिप्लिन के रूप में बोल के अस्तित्व को बचाने की बात आ गई, इसलिए हमें नए नए मेथड्स और तरीके खोजना पड़े। एक मिनट हम पानी पी के डिस्कस करते हैं। दादा यहाँ पर सेफर और हॉटस्पॉट डिबेट क्यों होते हैं, क्योंकि जो एक ज्योग्राफी में बहुत लंबे समय तक चला है और आप देखेंगे कि इसकी शुरुआत स्ट्रैबो से लेकर के और हॉटस्पॉट तक चलती रही ये 1945 तक। तो हॉटस्पॉट ने जो है रीजनल डिस्क्रिप्शन की बात की और उन्होंने कहा कि जो है यूनिकनेस है, हम यूनिकनेस के आधार पर रीजन को डिवाइड करेंगे और उनको अध्ययन करेंगे। तो वो अध्ययन जो है डिस्क्रिप्शन बेस्ड था, तो इस यूनिकनेस को एक्सेप्शनलिज्म कहा और इस एक्सेप्शनलिज्म को सेफर ने काउंटर किया। उन्होंने कहा कि कोई यूनिकनेस नहीं है, हमें जनरलाइजेशन की जरूरत है, जिस जनरलाइजेशन पर बेस्ड हम साइंटिफिक लॉ का निर्माण कर सके, साइंटिफिक इंक्वायरी हम कर सके। तो ये जो साइंटिफिक इंक्वायरी साइंटिफिक लॉ के निर्माण की प्रक्रिया सेफर ने शुरू की, तो इन दोनों के बीच में डिबेट हुई और ये डिबेट जो है हम जैसे बात कर रहे हैं आप बात कर रहे हैं इस तरह की डिबेट नहीं थी। हॉटसन अपने तर्क को रख करके पेपर में छुपवाते थे, क्या छुपवाते, रिसर्च पेपर निकालते थे, कुछ टाइटल से बुक निकालते थे, इस तरीके की एक राइट चलती रहती थी। सेफर उसका काउंटर करते थे राइटिंग के माध्यम से। तो ये जो राइटिंग के माध्यम से ये डिबेट चले दोनों स्कॉलर्स ने, उन्होंने उस विचारधारा को काउंटर करके अपने विचार को घोषित किया, सिर्फ उन्होंने उसको काउंटर करके अपने विचार को घोषित किया। इस तरीका की एक डिबेट चलती रही, जबकि हॉटस्पॉट एक बहुत बड़े ज्योग्राफर है, बहुत बड़ा नाम है इनका, इन्होंने द नेचर ऑफ ज्योग्राफी लिखा है, ये कुछ पुस्तक लिखी है बहुत ही फेमस है, द नेचर ऑफ ज्योग्राफी 1939 में पब्लिश हुई, फिर पर्सपेक्टिव ऑन द नेचर ऑफ ज्योग्राफी जो 1959 में पब्लिश हुई। दो महत्वपूर्ण किताबें जो है भूगोल के क्षेत्र में है और ये जो दो किताबें है ये एक्चुअली कोई डिस्क्रिप्शन नहीं है, ये मेथोडोलॉजिकल कुछ है कि हमें ज्योग्राफी में क्या अध्ययन करना है और कैसे अध्ययन करना है, इसकी मेथोडोलॉजी को हॉटस्पॉट ने बुक के माध्यम से इस एकेडमिक वर्ल्ड को दी है। हॉटस्पॉट ने बहुत सारी चीजों को जो रीजनल डिस्क्रिप्शन था, जो यूनिकनेस था, जो एक्सेप्शनलिज्म था, उसको उन्होंने काउंटर करके अपनी बात रखी और साइंटिफिक इंक्वायरी के लिए उन्होंने कहा नहीं, ज्योग्राफी एक साइंटिफिक डिसिप्लिन है और इसमें साइंटिफिक इंक्वायरी किया जाना है और इसके आधार पर हमें साइंटिफिक लॉ का निर्माण करना है। ये बात जो है सेफर ने लिखी, ये डिबेट चला है दोनों। Shift from a descriptive geography to empirical law-making geography. ये अब shift शुरू होता है। जब debate चल रही है, debate में जो है scientific thoughts की तरफ या scientific inquiry की तरफ बहुत सारे geographers मुड़ गए। तो ये जो है एक shift में change हुआ कि हम description से हम law-making of philosophy के positivism। Positivism आपको बताया है कि जितने भी साइंटिफिक स्टडी हम करते हैं उसके लिए एक फिलोसॉफी का काम करते हैं, ये जो है सेंसर बेस्ड नॉलेज है, चाहे तो हमारी ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से हो या हमने कुछ इंस्ट्रूमेंट डेवलप किए हैं उनके माध्यम से हम रियल वर्ल्ड की फेनोमेना को ऑब्जर्व कर सके और उसको समझ सके, इसके लिए साइंटिफिक फिलोसॉफी है। इसमें व्यक्ति का कोई इंडिविजुअल बायसनेस नहीं जुड़ी हुई है, जो है एक्चुअल वर्ल्ड में वो है। तो ये फिलोसॉफिकल थ्योरी व्हिच स्टेट्स द जेन्युइन नॉलेज इज एक्सक्लूसिवली डिराइव्ड फ्रॉम द एक्सपीरियंस ऑफ द नेचुरल फेनोमेना, जो वास्तविक नेचुरल फेनोमेना है वो उसका नॉलेज जो है हमें
सेंसर के माध्यम से होता है, चाहे तो ह्यूमन बीइंग का हो या हमने इंस्ट्रूमेंट जनरेट किए उनके माध्यम से हो, ठीक है। तो ये वास्तविक नॉलेज या पॉजिटिव नॉलेज कम फ्रॉम द एक्सपीरियंस, इसको फिलोसफी में पॉजिटिव नॉलेज कहा जाता है, जो हम डायरेक्ट नेचुरल फेनोमेना से जो चीजें गेन करते हैं, जो नॉलेज प्राप्त करते हैं, उससे जो इंफॉर्मेशन प्राप्त करते हैं, वो जो है ये जेन्युइन नॉलेज होता है, ठीक है। और इसको ही हम पॉजिटिव नॉलेज, पॉजिटिव फिलोसफी भी कहते हैं, पॉजिटिव फिलोसफी, ठीक है। ये जो बढ़ना है यही ज्योग्राफी में एक पैराडाइम शिफ्ट है, शिफ्ट फ्रॉम रीजनल ज्योग्राफी टू स्पेशियल ज्योग्राफी। ये जो डेवलपमेंट हुआ है क्वांटिटेटिव रिवॉल्यूशन का, ये बेसिकली अमेरिकन स्कॉलर्स की देन है और फिर कुछ यूरोपियन स्कॉलर्स भी आए। तो एक तरीका से जो क्वांटिटेटिव रिवॉल्यूशन है, ये एंग्लो अमेरिकन स्कॉलर्स की देन है, एंग्लो अमेरिकन स्कॉलर्स की देन है। और यूएसए में इसके चार महत्वपूर्ण सेंटर थे जहां पर अलग अलग विद्वान काम कर रहे थे क्वांटिटेटिव रिवॉल्यूशन में और भूगोल के अलग अलग पक्षों पर। ज्योग्राफी ऑफ वाशिंगटन इसमें सबसे पहले नाम आता है जो सिएटल में है, इसमें एडवर्ड वुडमैन जिन्होंने अर्बन लैंड्स का मॉडल डेवलप किया है, और दूसरे थे विलियम गैरिसन जो इकोनॉमिक थ्योरी में काम कर रहे थे। ये दो विद्वान है जिन्होंने वाशिंगटन में यूनिवर्सिटी ऑफ आयोवा, आयोवा सिटी में है, इसमें हेरोल्ड मैककार्टी, हेरोल्ड मैककार्टी जो है ये इंडस्ट्रियल लिंकेज पर काम कर रहे थे, और ये ऐसे विद्वान है जिन्होंने पहली बार भूगोल में कोरिलेशन और रिग्रेशन टेक्निक का इस्तेमाल किया, हेरोल्ड मैककार्टी। और फ्रेड शेफर तो है जो इस पैराडाइम को पूरा का पूरा शिफ्ट करने वाले विद्वान है, वो ये फ्रेड शेफर है। फ्रेड शेफर जो है इस डिसिप्लिन को एक रेशनल फिलोसफी को इंट्रोड्यूस करते हैं, साइंटिफिक मेथड्स को इंट्रोड्यूस करते हैं, साइंटिफिक जो इंक्वायरी है उसकी बात करते हैं। तो इन्होंने पॉजिटिविज्म की फिलॉसफी का इस्तेमाल करके साइंटिफिक इंक्वायरी की बात ज्योग्राफी में की, और ही इज द ओनली पर्सन हु चेंज्ड द पैराडाइम इन ज्योग्राफी, फ्रेड शेफर। देन वाशिंगटन, सॉरी विस्कॉन्सिन, विस्कॉन्सिन में आर्थर एच रॉबिन्सन, आर्थर होम रॉबिन्सन एक स्कॉलर रहे हैं जिन्होंने जो स्टैटिस्टिकल मेथड्स का इस्तेमाल करते हुए मैप कंपैरिजन पे काम कर रहे थे, ठीक है। फिर प्रिंसटन यूनिवर्सिटी, प्रिंसटन यूनिवर्सिटी बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि यहाँ सोशल फिजिक्स में काम हो रहा है, सोशल फिजिक्स यानी जो फिजिक्स की लॉ है वो हम अपने सोशल स्टडीज में प्रयोग कर रहे थे। इसमें स्टीवर्ट और विलियम वर्ड्स और जी के चिप जैसे स्कॉलर काम कर रहे थे। जीके जिफ ने तो प्रिंसिपल ऑफ लीस्ट एफर्ट लिखा ही है, तो इस तरह से आप देखेंगे कि ये चार बड़े सेंटर थे जहां पर क्वांटिटेटिव रिवॉल्यूशन में यूएसए में काम हुआ था। देन अब आइए आप आउटसाइड नॉर्थ अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका के अलावा भी दो महत्वपूर्ण सेंटर हैं, एक डिपार्टमेंट ऑफ ज्योग्राफी कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी जहां पर रिचर्ड लोरले और पीटर हेगेट दो स्कॉलर हैं, दोनों अलग अलग ब्रांच के अध्येता हैं, एक ह्यूमन ज्योग्राफी में काम करने वाले विद्वान है तो दूसरे फिजिकल ज्योग्राफी में। पीटर हेगेट स्पेशली ह्यूमन कॉलोजी में काम कर रहे थे और रिचर्ड बोले इकोनॉमिक ज्योग्राफी में काम कर रहे थे, और इन दोनों ने मिलकर के अलग अलग फील्ड में काम करते हुए बहुत सारे काम कंबाइंड ढंग से किए हुए हैं, वो हम भी आगे आएगा कंबाइंड वर्क भी। तो इन लोगों ने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में काम किया। लुंड यूनिवर्सिटी स्वीडन, स्वीडन में देखेंगे कि एक बहुत महत्वपूर्ण स्कॉलर है जिसे टॉर्सन हेगरस्ट्रैंड कहते हैं,
इन्होंने इनोवेशन ऑफ डिफ्यूजन पे काम किया है, जो कहा कि जो भी इनोवेशन है वो बड़े बड़े सेंटर्स में डेवलप होते हैं और फिर वो धीरे से पेरी फेरी की तरफ जाते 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 रिमोट तक जाते हैं। लेकिन रिमोट तक जाते हैं तो वो किस प्रोसेस से जाते हैं, कैसे जाते हैं, उस पर इन्होंने काम किया है। तो ये स्वीडिश इकोनॉमिक स्पेस की बात एक कर रहे थे, उसी में इन्होंने जितने भी इनोवेशन हुए हैं, इनोवेशन ज्यादातर शहरों में होते हैं और शहरों से गांव और गांव से और रिमोट एरिया की तरफ किस तरह से फैलते हैं, इसको उन्होंने थ्योराइज किया। थ्योराइज करने का कॉन्सेप्ट हेगर स्ट्रैंड ने लुंड यूनिवर्सिटी में किया। और इन सिक्स सेंटर के अलावा और कुछ सेंटर्स में जो नीचे लिखे हैं, जैसे यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो, यूनिवर्सिटी ऑफ मिशिगन, यूनिवर्सिटी ऑफ नॉर्थ वेस्टर्न, ओहायो स्टेट यूनिवर्सिटी, सनी बफेलो यूनिवर्सिटी, टोरंटो यूनिवर्सिटी और ऑर्केस्टर यूनिवर्सिटी, इनमें भी क्वांटिटेटिव रिवॉल्यूशन में भाग लिया था। यानी जो रिसर्च हो रहे थे उसमें क्वांटिटेटिव मेथोडोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए लोग रिसर्च कर रहे थे, ठीक है। कुछ थियोरेटिकल और मेथोडोलॉजिकल डेवलपमेंट जो ज्योग्राफी में देखने को मिलता है और ये क्वांटिटेटिव रिवॉल्यूशन का परिणाम है। तो आप देखेंगे कि कुछ जो है विद्वान है जिन्होंने अलग अलग प्रकार की थियरी निर्माण या लॉ मेकिंग का काम किया हुआ है, खास करके लोकेशन थियरी। लोकेशन थियरी इस क्वांटिटेटिव रिवॉल्यूशन का वक्ता हो रही थी, उसके पहले ही ये लोग काम कर चुके थे। चाहे पॉइंट नियर लोकेशन थियरी हुआ और सेंट्रल प्लेस थियरी हुआ, ये दोनों के दोनों काम इस क्वांटिटेटिव रिवॉल्यूशन के पहले हो गए थे। लेकिन ये रिवॉल्यूशन के हिस्से है, जिस मेथोडोलॉजी के इस्तेमाल की बात क्वांटिटेटिव रिवॉल्यूशन कहती है, उन मेथड्स का इस्तेमाल भी इस वर्ष से पहले ही किया हुआ है। सोशल फिजिक्स एक बड़ी देन है। फिर इंपीरियल मैथमेटिकल रूल्स कंसर्निंग डिस्ट्रीब्यूशन एंड इक्वलाइजिंग ऑफ पॉपुलेशन, इस पे काम स्टीवर्ट ने किया है 1947 में। देन थ्योरी ऑफ गेम एंड इकोनॉमिक बिहेवियर, इसमें ये दो स्कॉलर हैं जो 1944 में इन्होंने काम किया है। फिर ह्यूमन बिहेवियर एंड प्रिंसिपल ऑफ लीस्ट एफर्ट जिफ है, 1949 में काम किया है। थियोरेटिकल ज्योग्राफी, ये लिखने वाले जो है विलियम मुंगे हैं, विलियम मुंगे ने 1962 में लिखी है। डिफ्यूजन ऑफ इनोवेशन, ये स्टोकेस्टिक मॉडल है जिसकी बात अभी हम लोगों ने कही है, हेगर स्ट्रैंड। लोकेशनल एनालिसिस, ये पीटर हेगेट है ना, लोकेशनल एनालिसिस इन ह्यूमन ज्योग्राफी, ये बुक ही लिखी है इन्होंने, ये 1965 में पीटर हेगेट ने। फिर सिस्टम एनालिसिस में काम करने वाले जो विद्वान है वो रिचर्ड बोले हैं। रिचर्ड बोले चूंकि ये जिमोर्फोलॉजी में काम कर रहे थे, है ना, तो इन्होंने क्या किया कि ये जो है जनरल सिस्टम थ्योरी का निर्माण किया। और सिटी एज ए सिस्टम विद ए सिस्टम ऑफ सिटीज, ये भी एक सिस्टम अप्रोच की बात कर रहे थे, बीजे एल मेरी ने 1964 में बात की। मॉडल्स एंड एनालॉजी थ्योरी, आप देखो रिचर्ड बोले और पीटर हेगेट मॉडल्स एंड ज्योग्राफी दोनों मिलकर के लिख रहे हैं। ये दोनों स्कॉलर अलग अलग ब्रांच पे काम कर रहे थे, लेकिन यहाँ मॉडल्स एंड ज्योग्राफी मिलकर के लिखे। तो ये मॉडल्स और एनालॉजी थ्योरी पर काम दोनों स्कॉलर्स ने किया है। गैरिसन ने जो है मैथमेटिकल टेक्निक्स को डेवलप किया है। बोले और हेगेट ने मल्टीवेरिएट एनालिसिस का इस्तेमाल किया है भौगोलिक अध्ययन में। फिर एक्सप्लेनेशन इन ज्योग्राफी, ये हार्वे है, डेविड हार्वे 1969 में इन्होंने काम किया है। ये कुछ मेथोडोलॉजिकल डेवलपमेंट है। और इसमें आप देखेंगे कि जो पीटर हेगेट है, रिचर्ड बोले है और डेविड हार्वे, इन तीनों ने मिलकर के एक जो है मेथोडोलॉजिकल और फिलोसॉफिकल क्वांटिटेटिव स्कूल की रचना कर दी, कि उसमें सब विद्वान जो है इस मेथड्स का इस्तेमाल करते हुए ज्योग्राफिकल स्टडी कर रहे थे। डिस्टेंस डिके मॉडल है, ये क्वांटिटेटिव रिवॉल्यूशन की देन है। आप देखेंगे कि डिस्टेंस डिके जनरली क्या बताता है, जब हम सेंटर से पेरिफेरी की तरफ जाते हैं तो दूरी जैसे जैसे बढ़ती है, डिस्टेंस बढ़ने के साथ साथ चीजों का इंपॉर्टेंस घट जाता है या सेंटर का इन्फ्लुएंस घट जाता है। सो इस फिगर में जो है, जो दिखाया गया है, वो
मान लीजिए बोर है, बोर क्या है, सिटी है, और ये सिटी का पेरिफेरी। सिटी सेंटर मतलब जहाँ पर सीबीडी है, सीबीडी पर देखेंगे कि रेंट वैल्यू बहुत हाई है, यानी छोटे छोटे से पार्सल ऑफ लैंड की जो लैंड वैल्यू है वो लाख और करोड़ों में होती है। फिर जैसे जैसे आप पेरिफेरी की तरफ जाएंगे वो लैंड वैल्यू घटने लगती है। लेकिन बीच बीच में अभी ये कुछ लेटेस्ट मॉडिफिकेशन आए हैं कि ये जो बीच बीच में कहीं पर रेट बढ़ नहीं जाता है, बढ़ता कहाँ है, जहाँ पर कुछ और सेंटर डेवलप हो गया है वहाँ बीच में रेट बढ़ भी जाते हैं, फिर स्लो डाउन हो जाएंगे। तो डिस्टेंस बढ़ने के साथ साथ इन्फ्लुएंस कम हो जाता है, इम्पोर्टेंस कम हो जाता है, ये डिस्टेंस डिके मॉडल कहता है। साथ ही साथ आप देखेंगे कि बार्लो आर टॉलर एक ऐसे स्कॉलर है जिन्होंने ज्योग्राफी का पहला ला निर्मित किया, और वो ला क्या था, ऑल थिंग्स आर रिलेटेड बट नियर थिंग्स आर मोर रिलेटेड देन फार थिंग्स। सभी वस्तुएं आपस में संबंधित है लेकिन पास वाली वस्तुएं ज्यादा संबंधित होती है दूर की अपेक्षा। ये पहला ला निर्मित हुआ। फिर नियरेस्ट नेबर एनालिसिस, ये जनरली आप देखते हैं कि किसी रीजन में सेटलमेंट के डिस्ट्रीब्यूशन को दिखाने के लिए इस्तेमाल करते हैं ज्यादातर। तो आप देखेंगे कि जो जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो क्लस्टर्ड है, रैंडम है या रेगुलर है, किस तरीका का डिस्ट्रीब्यूशन है सेटलमेंट्स का, वो देखने के लिए इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करते हुए हम जो है कैलकुलेट करते हैं। और अगर कैलकुलेशन में वैल्यू जीरो है तो क्लस्टर्ड है, और वन हो गया, वन से कम में क्लस्टरिंग की तरफ होता है, यानी सबके सब जो है ज्यादातर कुछ ना कुछ हिस्सों में या कुछ ना कुछ भाग तो फिर इसमें एक बात होने लगती है, सेटलमेंट रेगुलर दिखने लगते हैं, मतलब एक खास डिस्टेंस पर खास तरीका डिस्ट्रीब्यूशन आपको दिखाई देने लगेगा। तो ये जो नियरेस्ट नेबर एनालिसिस है इसका इस्तेमाल जो है सेटलमेंट के डिस्ट्रीब्यूशन में हम लोग ज्यादा करते हैं। तो ये भी एक क्वांटिटेटिव रेवोल्यूशन की देन है। दो बहुत महत्वपूर्ण यूज होते हैं, स्पेशियल एनालिसिस और लोकेशनल एनालिसिस। ये क्वांटिटेटिव रेवोल्यूशन की ये देन है कि इस तरह की टर्मिनोलॉजी ज्योग्राफी में इस्तेमाल होने लगी, क्योंकि हम पहले रीजनल डिस्क्रिप्शन की बात करते थे, अभी हम स्पेशियल एनालिसिस की बात करने लगे, अभी हम लोकेशनल एनालिसिस की बात करने लगे। तो दो जो टर्म है या दो मेथड है बहुत प्रेवलेंट ढंग से ज्योग्राफी में 1950s के दशक में इस्तेमाल हुए हैं और अब कंटिन्यू जारी है। ठीक है, तो स्पेशियल एनालिसिस क्या करता है? स्पेशियल एनालिसिस फोकस इस ऑन द स्पेशियल अरेंजमेंट ऑफ फेनोमेना दैट आर द ऑर्गेनाइजेशनल सेंटर नोड नेटवर्क इंटरेक्शन पब्लिक फ्लो डिस्टेंस रिलेटिव डिस्टेंस। यानी कोई स्पेस आपने लिया और स्पेस में थिंग्स आर अरेंज्ड और उसके अरेंजमेंट का पैटर्न क्या है, उसमें एक पॉइंट दूसरे पॉइंट से कितनी दूरी पर लोकेटेड है, एक पॉइंट दूसरे पॉइंट से कैसे कनेक्टेड है, एक पॉइंट और दूसरे पॉइंट के बीच में किस तरीका का इंटरेक्शन है या फ्लो ऑफ गुड्स पीपल एंड थिंग्स है, किस तरह से हो रहा है, और उन स्थानों के बीच में क्या रिलेटिव डिस्टेंस है, डिस्टेंस की दूरी बढ़ने या घटने से फ्लो पर क्या इफेक्ट पड़ रहा है, इंटरेक्शन पर क्या इफेक्ट पड़ रहा है, ये भी देखते हैं। तो एक एक स्पेस में जो चीज है उनका किस तरह से अरेंजमेंट है और चीज का क्या पैटर्न है और एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट के बीच में किस तरीका का रिलेशनशिप है, रिलेशनशिप तब डेवलप हुआ है जब फ्लो ऑफ गुड्स पीपल और आइडिया ये सब एक दूसरे स्थान से मूव करेंगे तो इंटरेक्शन होगा। खास करके ये जो एनालिसिस है वो इकोनॉमिक संदर्भ में है, जैसे कि हम किसी स्पेस को लिए तो डिफरेंट सेटलमेंट्स हैं उसमें और उस सेटलमेंट को कनेक्ट करने वाले रूट्स हैं, ट्रांसपोर्ट रूट्स, चाहे वो रेलवे हो, चाहे आपका रोडवेज हो,
ये करेक्ट स्टेटमेंट, एक स्टेटमेंट अपने आप में पॉइंट हो गया यानी नोड हो गया, और नोड के बाद एक दूसरे से कैसे कनेक्टेड है वो इंटरेक्शन का लूप है, और ये सब मिलकर के फिर एक नेटवर्क बनाते हैं, और ये नेटवर्क का एनालिसिस स्पेशल एनालिसिस है या फ्लो ऑफ गुड्स का एनालिसिस स्पेशल एनालिसिस है, और इनका आसपास के क्षेत्र पर क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है उस तरीका का एनालिसिस भी स्पेशल एनालिसिस है। लेकिन लोकेशनल एनालिसिस में क्या करते हैं, हम किसी एक सेटलमेंट को ले लिए ना, एक सेटलमेंट को ले लिए या एक प्लेस को ले लिए, उस प्लेस पर पॉपुलेशन का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, उसकी डेमोग्राफिक कैरेक्टरिस्टिक्स कैसे हैं, माइग्रेशन का क्या पैटर्न है ना, यानी माइग्रेशन और आउट माइग्रेशन दोनों, फिर इंडस्ट्रीज एंड टाइप ऑफ इंडस्ट्रीज, लिटरेसी, स्कूल, कॉलेज, इंफ्रास्ट्रक्चर, इन सब की बात अगर हम किसी एक प्लेस के संदर्भ में करते हैं या कोई एक सेटलमेंट के संदर्भ में करते हैं तो ये लोकेशनल एनालिसिस होगा। लोकेशनल एनालिसिस में जो है पीटर हैगेट पांच स्टेप में बात कहते हैं, पांच स्टेप में बात क्या कहते हैं, पहला स्टेप जो वो कहते हैं आइडेंटिफाइंग द मेजर ऑर्गेनाइजेशन सेंटर मींस नोड, कि जो जिस स्पेस में आप स्टडी करने जा रहे हैं उसमें कौन कौन से नोड्स कौन कौन से इंपॉर्टेंट सेंटर्स हैं उनको आइडेंटिफाई करना, फिर स्टडी द कनेक्शन एंड फ्लो अक्रॉस स्पेस, जितने भी नोड्स हैं उनके बीच में क्या कनेक्शन और फ्लो ऑफ गुड्स पैसेंजर एंड आइडिया किस तरह से, थर्ड स्टडी ऑफ नेटवर्क अलोंग द फ्लो, जो फ्लो हो रहा है उससे किस तरह का नेटवर्क डेवलप हो रहा है, कहीं पर नेटवर्क बहुत स्ट्रॉन्ग होगा, कहीं पर नेटवर्क मॉडरेटली होगा, कहीं पर वीक भी हो सकता है, जहां पर फ्लो ऑफ गुड्स और कनेक्शन कमजोर है वहां पर नेटवर्क कमजोर होगा। फिर आप देखेंगे हायरार्कीकल स्ट्रक्चर ऑफ ऑर्गेनाइजेशन सेंटर, एक स्पेस लिया वैरायटीज ऑफ सेंटर्स है, कुछ बड़े सेंटर्स हैं कुछ छोटे सेंटर्स हैं, उनको हायरार्की में आप अरेंज कर सकते हैं और उस हायरार्की में अरेंज करके उनकी इंपॉर्टेंस को देख सकते हैं, जो जितना बड़ा सेंटर होगा उसका उतना ही ज्यादा इंपॉर्टेंस होगा क्योंकि वो उतना ही ज्यादा जो है सर्विसेज प्रोवाइड करता है अपने रीजन में, तो ये जो है ये हायरार्कीकल स्ट्रक्चर को भी देखेंगे। सर्विस एनालिसिस शुड बी डन बिटवीन नोड्स, जो डिफरेंट नोड्स हैं, डिफरेंट सेटलमेंट्स हैं, डिफरेंट प्लेस है, उनके बीच में जो कनेक्शन है उनका सर्फेस एनालिसिस करना, देन लास्ट में एक चीज और जोड़ी है डिफ्यूजन ऑफ द हायरार्की, मतलब जो बड़ा सेंटर है वो उससे छोटे सेंटर है, उससे छोटे सेंटर है, उसमें थिंग्स किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट हो रहे हैं, किस तरह से डिफ्यूज हो रहे हैं, कि बड़े सेंटर से छोटे सेंटर, छोटे सेंटर से उससे छोटे सेंटर, रूरल एरिया से रिमोट एरिया तक किस तरीके से चीजें जा रही हैं, इसका स्टडी करना। ये जो है आपके दो महत्वपूर्ण स्पेशल एनालिसिस और लोकेशनल एनालिसिस, लोकेशन एक स्पेस के अंदर कई लोकेशन हो सकती है, जैसे आपने एक स्पेस लिया उसमें अलग अलग सेटलमेंट या अलग अलग प्लेस अपने आप में अलग अलग लोकेशन, तो लोकेशन का आप अलग स्टडी कर सकते हैं और उस स्पेशल कॉन्टेक्स्ट में सारे लोकेशन को जोड़कर जो स्टडी करेंगे वो आपका स्पेशल एनालिसिस होगा। अब देखिए जो क्वांटिटेटिव रिवर्सल है इसके कुछ मजबूत पक्ष भी रहे हैं, कुछ कमजोर पक्ष भी रहे हैं, तो मजबूत पक्ष में जो है वो ये है कि क्वांटिटेटिव मेथडोलॉजीज वर यूज्ड इन द फर्स्ट रिसर्च एंड ज्योग्राफी इमर्ज एज एन इंडिपेंडेंट डिसिप्लिन, जैसे ही हमने ज्योग्राफी में क्वांटिटेटिव मेथडोलॉजी का इस्तेमाल शुरू किया उसके साथ ही साथ हम एक इंडिपेंडेंट डिसिप्लिन के रूप में इमर्ज हुए। क्यों रिवर्स हुए, क्योंकि अब हम अपने थ्योरी का निर्माण करने लगे, हम अपने सिद्धांतों की रचना करने लगे, हम अपने लॉ को निर्मित करने लगे ऑन द बेसिस ऑफ टेस्टिंग ऑफ हाइपोथेसिस, तो अब हम जब हमारे खुद के नियम सिद्धांत विकसित होने लगे तो अभी हमें दूसरे डिसिप्लिन से लेना नहीं पड़ेंगे, जिसके पहले हमने बहुत सारे नियम सिद्धांत थ्योरी दूसरे दूसरे डिसिप्लिन से ली है। जैसे एक एग्जाम्पल मैं बताता हूँ, जो बिहेवियरल अप्रोच है ज्योग्राफी में, जब आप उसका स्टडी करेंगे तो पाएंगे कि जो बिहेवियरल एनालिसिस है वो
परसेप्शन और कॉग्निशन पर बेस्ड है, और परसेप्शन और कॉग्निशन का जो काम है वो साइकोलॉजी वाले करते हैं, वो उनकी मेथोडोलॉजी को हमने भौगोलिक अध्ययन में इस्तेमाल किया। तो हमने दूसरे दूसरे डिसिप्लिन से कुछ कुछ चीजें ली हैं, लेकिन अभी जब हम अपनी चीजें निर्मित करने लगे तो हम इंडिपेंडेंट रूप में इमर्ज हुए। तो ये बहुत बड़ी मेरिट है ज्योग्राफी फिर से, जो जहाँ क्राइसिस की फेज में जा रहा था अभी हम पूरा स्टैंड करने लगे। क्वांटिटेटिव रिवॉल्यूशन इन ज्योग्राफी वाज एन एसेंशियल डेवलपमेंट बिकॉज इट मॉडर्नाइज्ड ए लार्जली डिस्ट्रक्टिव डिसिप्लिन। भूगोल में एक नई जान फूटने का काम हुआ, जो आउटडेटेड मेथड थे हमने उनको छोड़ लिया और नए मेथड और टेक्निक का इस्तेमाल करके भौगोलिक अध्ययन करना शुरू किया। तो भौगोलिक स्टैंड अप हो गया। फिर मैंने न्यू आइडियाज, मेथड्स, थ्योरीज, लॉज कम आउट ऑफ ज्योग्राफी आते गए अध्ययन के साथ साथ। फिर यूज ऑफ एस्टिमेशन, एक्सट्रापोलेशन, सिमुलेशन, फोरकास्टिंग साइंटिफिक मेथोडोलॉजी की चीज है, और इनको हमने ज्योग्राफी में जब इस्तेमाल किया तो हमारा भूगोल भी समृद्ध होते चला गया। ज्योग्राफिकल सिस्टम जो भौगोलिक अध्ययन हम कर रहे थे, जब हमने सिस्टम अप्रोच लगाई तो बहुत सारी चीजें सिंप्लीफाई करके भौगोलिक प्रोसेस को समझाने में हम सक्षम हो गए। ज्योमॉर्फोलॉजी का जो प्रोसेस है उनको हमने सिस्टम एनालिसिस के माध्यम से सिंपल वे में प्रेजेंट करके समझाया है कि कैसे रेट ऑफ इरोजन काम कर रही है, कैसे लैंडफॉर्म का डेवलपमेंट हो रहा है। तो इस तरीके की चीजें समझने में हेल्प। It freed the field of study from personal biasness. Quantitative revolution के आने के साथ ये personal biasness से free हुआ, क्योंकि जो हम descriptive करते थे वो हम अपने मनमर्जी की तरह से करते थे, हमारा अपना idea उसमें include हो जाता था। लेकिन जब हमने scientific methodology को adopt किया है तो जो fact कह रहा है वो हम बात कहेंगे, हमारा कहना या दूसरे का कहना इंडिविजुअल हो सकता है लेकिन इसमें इंडिविजुअल का कोई इंपॉर्टेंस नहीं। इसमें जो फैक्ट कह रहा है, जो फेनोमेना कह रहा है ऑन द बेसिस ऑफ साइंटिफिक इंक्वायरी वो हम मानेंगे। तो ये हुआ है क्वांटिटेटिव ज्योग्राफी एंड इंटीग्रेटेड विद ए क्रिटिकल सस्टेनेबिलिटी यूज्ड एप्रोप्रिएटली कैन बी ए पावरफुल टूल फॉर फोरकास्टिंग प्रोग्रेसिव सोशल एंड पॉलिटिकल चेंज। जो हमने मैथमेटिकल और स्टैटिस्टिकल टेक्निक का इस्तेमाल भूगोल में किया, एक पावरफुल टूल के रूप में इमर्ज हुआ, और यह समाज और राजनीतिक विकास की दृष्टि से भूगोल का योगदान बढ़ा। जब हमने इन मेथड्स का इस्तेमाल किया तो अध्ययनों ने बहुत सारे समस्याओं का निदान भी किया और इससे समाज की प्रोग्रेस बढ़ी। अब कुछ हम कमजोर पक्ष पे आते हैं कि क्वांटिटेटिव रिवॉल्यूशन आने से भूगोल में क्या चीजें हैं जो बहुत बढ़िया से नहीं हो सकती थी और ये जो है उचित नहीं मानी जा सकती कई बार, और कई बार जो हम क्वांटिटेटिव रिवॉल्यूशन के माध्यम से जो हम स्टडी कर रहे हैं वो कितना जस्टिफाइड है ये कहना मुश्किल हो रहा था। तो उसी के संदर्भ में ये कुछ डिमेरिट्स भी निकल के आए कि हम सिर्फ क्वांटिफिकेशन करके भूगोल को एक साइंटिफिक डिसिप्लिन के रूप में तो खड़ा कर रहे हैं, लेकिन जो हमारा मूल थे था, जो मूल पर्पस था, जो मेरे गोल्स थे वो कहीं पीछे छूट गए हैं। तो इसके संदर्भ में आ जाएगी कि कुछ डिमेरिट्स भी निकल के आए, जैसे क्वांटिटेटिव मेथड्स एक्सक्लूड नॉर्मेटिव क्वेश्चंस एंड डू नॉट एबल टू गेन एस्थेटिक वैल्यूज। नॉर्मेटिव क्वेश्चन जो हमारे अपनी अंडरस्टैंडिंग है, हमारे जो समाज है, संस्कृति है, उसके मूल वैल्यू वैल्यूज है, इनको किसी को कंसिडर नहीं करते। जैसे एक इंडिविजुअल है, एक इंडिविजुअल को एक नंबर के रूप में काउंट करते हैं, लेकिन एक इंडिविजुअल के अंदर कितनी कमियां हैं वो काउंट नहीं होती, क्योंकि वो सब्जेक्टिव इंटरप्रिटेशन नहीं है।
The use of incorrect statistics and inappropriate statistical methods may be possible in the study. Consequently, the result will be different from reality. आप देखेंगे कि कई बार हम लोगों की जो ट्रेनिंग है वो स्टेट में नहीं हुई, वो मैथमेटिकल मॉडलिंग में नहीं हुई और हम उन चीजों को इस्तेमाल कर रहे हैं, उनके मेथड्स को लगाए जा रहे हैं। कई बार वो डाटा उसके लिए एप्रोप्रिएट है कि नहीं है जो हमने मेथड इस्तेमाल किया है और हमने लगा दिया है, ट्रेंड चल रहा है। साहब जो है हम मल्टीवेरिएट एनालिसिस करेंगे, क्लस्टर एनालिसिस करेंगे, हम इनोवा लगाएंगे, हमने लगा तो दिया है लेकिन उस डाटा के लिए वो जरूरत थी कि नहीं थी। तो इससे क्या होगा कि रिजल्ट अच्छा नहीं जाएगा, रिजल्ट रियलिटी से डिफर कर जाएगा। तो इसमें दक्षता होना जरूरी है और सारे जॉब पर स्टैटिस्टिक पढ़ने हो यह जरूरी नहीं है। तो इसलिए जो है इनकरेक्ट स्टैटिस्टिक भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं और इनकरेक्ट मेथड भी इस्तेमाल कर सकते हैं कई बार, क्योंकि मुझे मालूम नहीं हमने सब्सक्राइब लिखा और चल पड़े। तो ये इंडिमेरिट है। Quantitative revolution reduced geography to mere spatial analysis and space geography. भूगोल को क्या कर दिया है कि हम स्पेशियल एनालिसिस तक सीमित हो गए, कि जहां नोड, नेटवर्क, फ्लो इनको ही दिखाने में हम मस्त हो गए। तो इससे क्या हुआ, ज्योग्राफी का इम्पोर्टेंस घट गया, क्योंकि ज्योग्राफी के बहुत सारे जो तथ्य हैं वो छूट रहे थे और स्पेस ज्योमेट्री जो है वो मेरे इंफॉर्मेटल रिलेशनशिप इंटरप्रेट नहीं कर सकती है ठीक से। टेक्निकल असिस्टेंस इज फाइनेंशियली एक्सपेंसिव। जब हम क्वांटिटेटिव रिवॉल्यूशन की बात करते हैं तो एक तो पहले ही है कि हमें स्टैटिस्टिकल मेथड्स में दक्ष होना चाहिए, फिर मेरे पास कंप्यूटर होना चाहिए, कंप्यूटर रखना, कंप्यूटर से एनालिसिस करना ये अपने आप में जो है कॉस्ट इफेक्टिव हो जाता है, क्योंकि अगर आपने रिमोट सेंसिंग जीआईएस का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको जो है उसका लाइसेंस भी होना चाहिए, जीआईएस का लाइसेंस भी होना चाहिए, आपके पास इमेज होना चाहिए, है ना। तो प्रोसेस करके आप चीजें बनाएंगे तो कॉस्टली होता है ना, और जीआईएस को रन करने के लिए हाई लेवल की कॉन्फ़िगरेशन के कंप्यूटर की जरूरत होगी, है ना, और आपकी एक्सपर्टाइज भी चाहिए। फाइनेंशियली एक्सपेंसिव होती है और स्किल भी मांगती है। फिर एक और है बिहेवियर रिस्क। बिहेवियर रिस्क कहते हैं कि मैन इज नॉट एन ऑब्जेक्ट। ये अमेरिका और यूरोप में डेवलप हुई है, उन लोगों ने जो जनरलाइजेशन किए अपने अपने यहाँ के अध्ययन के आधार पर, अपने अपने कंट्री में जो उन्होंने स्टडी किए उनके आधार पर, वो जनरलाइजेशन अफ्रीका में, एशिया में या हमारे यहाँ लागू नहीं हो सकते, क्योंकि हमारे यहाँ की जो परिस्थितियां हैं, हमारे यहाँ का जो टोपोग्राफी है, क्लाइमेट है, हमारा इकोनॉमिक डेवलपमेंट है, हमारे सामाजिक सांस्कृतिक मूल्य वैल्यू है, वो डिफर कर देंगे, तो उनके जनरलाइजेशन हमारे यहाँ के नहीं हो सकते हैं। क्वांटिटेटिव मेथोडोलॉजीज एक्सपीरियंस ये डाउनलाइन
देन इसके बाद तीन पॉइंट के तहत हमने इसका कंक्लूजन निकाला है कि क्वांटिटेटिव रिवॉल्यूशन के माध्यम से जो पॉजिटिविस्ट थिंकिंग का विस्तार हुआ था और हमने साइंटिफिक इंक्वायरी करना शुरू की, साइंटिफिक लॉ करना शुरू किए, तो इसको जो है जो बिहेवियरिस्ट हैं, रेडिकलिस्ट हैं, ह्यूमनिस्ट हैं, उन लोगों ने इसको काउंटर किया। तो एक तरफ क्वांटिटेटिव रिवॉल्यूशन वर्सेस जो है बिहेवियरलिज्म, रेडिकलिज्म और ह्यूमनिज्म, ये चीजें आने से दो अलग अलग तरीका के विचार अस्तित्व में आ गए। एक कल्चरल ट्रांसफॉर्म की तरफ ले जा रहा है और एक क्वांटिफिकेशन की तरफ ले जा रहा है। तो 1980-90 पहले ये काफी पहले से आ गया था आंसर को देने में सक्षम है और थ्योरी के निर्माण करने में सक्षम है। तो बहुत सारी जो समस्याएं हैं जिनका हम स्टडी करना चाहते हैं उनका अगर आंसर देने में ये मेथोडोलॉजी सक्सेस है तो चलते रहेंगे और हम किसी भी तरह की ग्रोथ के लिए नए स्थान की निर्माण की प्रक्रिया में रहेंगे और निरंतर होते रहेंगे तो भी इसका इस डिसिप्लिन में पूरा इम्पोर्टेंस रहेगा। थैंक यू वन एंड ऑल for this listening and giving opportunity to me to share my views among all of us. Thank you very much. Hello sir. Yes. Hello. Am I audible sir? Yeah, batai. Good afternoon sir. Good afternoon. Actually due to some emergency, Tapan sir is not present over here. Okay. So I am Devashish Tharmudar, actually the faculty of the Department of Geography, Kochbihar College. Yeah. On Kochbihar College, I would like to convey my special thanks to you, sir, for your valuable speech. And I hope thank you very much, sir. Thank you very much. Lecture will enrich us, and we hope that next time you will provide more enrichment to us, all of you. Thank you very much, sir. যদি কোনো কোয়েরি থাকে বলতে পারো স্যারকে। So I can conclude the program, sir? Okay, sir. So then I just winding up the program, sir. Thank you very much. One second. Thank you, sir.
Thank you.